नीलू एक प्यारा सा नीला पक्षी था, छोटा, गोल मटोल और सबसे प्यारा। लेकिन उसे उड़ना नहीं आता था। जब भी वो पंख फैलाता, नीचे गिर जाता। बाकी पक्षी हंसते, इतना नीला पर उड़ नहीं सकता। नीलू उदास हो गया। वो सोचने लगा, शायद मैं कभी उड़ नहीं पाऊंगा। एक दिन एक बूढ़ी चिड़िया आई। उसने कहा, उड़ान पंखों से नहीं, इरादे से होती है। नीलू ने फिर से कोशिश की। रोज थोड़ा थोड़ा उड़ता, पेड़ से शाख तक, शाख से दीवार तक, और एक दिन नीलू ने पूरा आकाश पार कर लिया। अब वही नीलू जो उड़ नहीं पाता था, बच्चों को उड़ना सिखाता था।